ତାହେଲେ ପିଲାମାନେ ଆମେ ପୂର୍ବ କ୍ଲାସ୍ରେ ଚାରର କୋଶ୍ଚିନ୍ ଆନ୍ସର୍କୁ କରିବା। ତାହେଲେ ତୁମେମାନେ ଯଦି ପୂର୍ବ କ୍ଲାସ୍ ଗୁଡ଼ିକୁ ଦେଖିନାହଁ ତାହେଲେ ମୁଁ ଡେସ୍କ୍ରିପ୍ସନ୍ରେ ସବୁଯାକ ପ୍ଲେ ଲିଷ୍ଟର ଲିଷ୍ଟ ଲିଙ୍କ୍ ଦେଇଦେଇଛି, ତୁମେମାନେ ସେଠାରୁ ଯାଇକି ଅନ୍ୟାନ୍ୟ କ୍ଲାସ୍ ଗୁଡ଼ିକୁ ମଧ୍ୟ ଦେଖିପାରିବ। ତାହେଲେ ପିଲାମାନେ ଗୋଟେ କଥା ଦେଖନ୍ତୁ ଯେ ବାକ୍ୟ ବିଚାରରେ ଆମେ ବାକ୍ୟ କାହାକୁ କୁହାଯାଏ ଏବଂ ଗୋଟିଏ ଶୁଦ୍ଧ ବାକ୍ୟ ପାଇଁ କ'ଣ କ'ଣ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ସେଇ ବିଷୟରେ ଆମେ ପଢ଼ିଥିଲେ। ତାହେଲେ ଉଦାହରଣ ସହିତ ପୁରା ଡିଟେଲ ଭାବରେ ପଢ଼ିଥିଲେ। ତେଣୁ ଚାଲନ୍ତୁ ଏଥର ଗୋଟିଏ ପରେ ଗୋଟିଏ ପ୍ରଶ୍ନାବଳୀ ଆମେ କରିନେବା। ତାହେଲେ ପ୍ରଥମେ ହେଲା କ'ଣ ଯେ ବାକ୍ୟ କାହାକୁ କୁହାଯାଏ, ଉଦାହରଣ ସହ ଦର୍ଶାଅ। ବାକ୍ୟ କାହାକୁ କୁହାଯାଏ, ଉଦାହରଣ ସହ ଦର୍ଶାଅ। ତାହେଲେ ବାକ୍ୟ କାହାକୁ କୁହାଯାଏ, ଆନ୍ସର୍ ଗୋଟେ ଅଛି ନା ପ୍ରଥମ ପେଜ୍ରେ ହିଁ ଅଛି। ଦେଖ, ପ୍ରକାଶ କଲେ ବାକ୍ୟ ହୁଏ, ମାନେ ଏକ ବା ଏକାଧିକ, ଗୋଟେ ହଉ କିମ୍ବା ଅଧିକ ହଉ, ଗୋଟେ ହଉ କିମ୍ବା ଅଧିକ ହଉ, ପଦ ମିଶିକି ମାନେ ଗୋଟେ ହଉ କିମ୍ବା ଏକାଧିକ ମାନେ ଅଧିକ, ଠିକ୍ ଅଛି, ଗୋଟେ କିମ୍ବା ଏକଠାରୁ ଅଧିକ ପଦ ଯଦି ମିଶିକି ଆମର ମନର ଭାବଟାକୁ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ରୂପେ ପ୍ରକାଶ କରୁଥିବ, ମାନେ ଆମେ ଯାହା କହୁଛେ ସେଇ ଯାହା ଯାହା ବି କହୁଛେ, ଗୋଟେ ପଦ ହଉ କିମ୍ବା ଦୁଇ ପଦ ହଉ କି ପାଞ୍ଚ ପଦ ହଉ, ଯାହା ବି କହୁଛେ ଯଦି ଆଉ ଗୋଟେ ଲୋକଟେ ଭଲ ଭାବରେ ବୁଝିପାରୁଛି ତାହେଲେ ତାକୁ ଆମେ କହିବା ବାକ୍ୟ। ଉଦାହରଣ କ'ଣ ନା ରାମ ବିଦ୍ୟାଳୟକୁ ଯାଉଅଛି, ଗୋଟିଏ ବଢ଼ିଆ ବାକ୍ୟ ହେବ। ଆଉ ଗୋଟେ ଉଦାହରଣ ଦେବା, ଭଲ ଉଦାହରଣ ଦେବା ଗୋଟେ, ଅରୁଣ କାଲି ଗଛରେ ଆମ୍ବ ତୋଳୁଥିଲା ବା ତୋଳିଥିଲା, ଏଇଟା ମଧ୍ୟ ହେବ। କିମ୍ବା ଆଉ ଗୋଟେ ଉଦାହରଣ କହିଦେଉଛି, ସେମାନେ ଯାତ୍ରା ଦେଖି ଯାଆନ୍ତି, ରାଘବ ବିଦ୍ୟାଳୟରେ ପଢ଼ାନ୍ତି, ଇତ୍ୟାଦି ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍ ରହିବ କାର ନା ବାକ୍ୟର। ତାହେଲେ ଆଉ ଥରେ କହିଦେଉଛି, ଏକ ବା ଏକାଧିକ ପଦର ହୋଇ ମନର ଭାବକୁ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ରୂପେ ପ୍ରକାଶ କଲେ ତାକୁ ବାକ୍ୟ କୁହାଯାଏ ଏବଂ ତୁମେମାନେ ଯେକୌଣସି ଗୋଟିଏ ଉଦାହରଣ ପାରିବ ଗୋଟିଏ ବାକ୍ୟର। ତାପରେ ଧର ଦ୍ୱିତୀୟ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଆଡ଼କୁ ଆସିବା, ନା ସାର୍ଥକ ବାକ୍ୟର କି କି ଲକ୍ଷଣ ଥାଏ, ନା ଗୋଟିଏ ସାର୍ଥକ ବାକ୍ୟରେ କ'ଣ କ'ଣ ଥାଏ କି ପିଲାମାନେ, ନା ଗୋଟିଏ ସାର୍ଥକ ବାକ୍ୟରେ ଯୋଗ୍ୟତା ଥାଏ, ଆକାଂକ୍ଷା ଥାଏ, ତାପରେ ଲେଖିବ ଆସତି ଥାଏ, ତାପରେ ଲେଖିବ କ'ଣ ନା ବାକ୍ୟାଂଶ ଥାଏ ଆଉ ଖଣ୍ଡ ବାକ୍ୟ ଥାଏ। ତାହେଲେ ଏଇ ପାଞ୍ଚଟି ଜିନିଷ ଥାଏ। କ'ଣ କ'ଣ ପ୍ରଥମେ ହେଲା କ'ଣ ପିଲାମାନେ, ନା ଯୋଗ୍ୟତା, ତାପରେ ହେଲା ଆକାଂକ୍ଷା, ଆସତି, ବାକ୍ୟାଂଶ, ଖଣ୍ଡବାକ୍ୟ, ଠିକ୍ ଅଛି। ଯୋଗ୍ୟତା, ଆକାଂକ୍ଷା, ଆସତି, ବାକ୍ୟାଂଶ, ଖଣ୍ଡବାକ୍ୟ ଆଉ କ'ଣ ସେତିକି ତ କ'ଣ ଯୋଗ୍ୟତା ଆକାଂକ୍ଷା ଆସତି, ଯୋଗ୍ୟତା ଆକାଂକ୍ଷା ଆସତି, ବାକ୍ୟାଂଶ, ଖଣ୍ଡବାକ୍ୟ, ଏଇ ପାଞ୍ଚଟାଙ୍କ ଥାଏ। ଏଇ ପାଞ୍ଚଟାଙ୍କ ତୁମେ ଲେଖିଦେବ ବା ଏଇ ପାଞ୍ଚଟାଙ୍କ ହେଉଛି ଏହାର ଲକ୍ଷଣ। ତୃତୀୟ ନମ୍ବର ପ୍ରଶ୍ନ ହେଲା ଯେ ବାକ୍ୟର ଯୋଗ୍ୟତା କହିଲେ କ'ଣ ବୁଝାଏ ପ୍ରକାଶ କର, ବାକ୍ୟର ଯୋଗ୍ୟତା କାହାକୁ କୁହାଯାଏ ପିଲାମାନେ ତାକୁ ଆମେ ଲେଖିବା। ନା ଦେଖ, ବାକ୍ୟ ଯୋଗ୍ୟତା କାହାକୁ କୁହାଯାଏ ନା ବାକ୍ୟରେ ବ୍ୟବହାର କରାଯାଇଥିବା ପଦ ଗୁଡ଼ିକର ପାରସ୍ପରିକ ସମ୍ବନ୍ଧକୁ ଯୋଗ୍ୟତା କୁହାଯାଏ। ବାକ୍ୟରେ ବ୍ୟବହାର କରାଯାଇଥିବା ପଦ ଗୁଡ଼ିକର ପାରସ୍ପରିକ ସମ୍ବନ୍ଧକୁ ଯୋଗ୍ୟତା କୁହାଯାଏ। ତାହେଲେ ଏ ବିଷୟରେ ମୁଁ ଡିଟେଲ ଭାବରେ ପୂର୍ବ କ୍ଲାସ୍ରେ ଡିସ୍କସନ୍ କରିଛି, ଉଦାହରଣ ମଧ୍ୟ ତୁମେ ଲେଖିଦେବ, ଠିକ୍ ଅଛି। ଲେଖିଦେବ କ'ଣ ଲେଖିବ ନା ବାଳକଟି ଦୌଡ଼ୁଅଛି, ଠିକ୍ ଅଛି। ଯଦି ଆମେ କହିବା ଯୋଗ୍ୟତା ବୁଝେଇ ଦେଉଛି, ଯୋଗ୍ୟତା କ'ଣ, ଯଦି ମାନଙ୍କର ମୁଁ ଏଇନା କହିବି ତୁମମାନଙ୍କୁ ବାଳକଟି ଉଡ଼ୁଅଛି, ଠିକ୍ ଅଛି, ଆମ ସାର୍ ଉଡ଼ୁଛନ୍ତି, ମୋ ଭାଇ ଉଡ଼ୁଛି, ତାହେଲେ ଏଇଟା କ'ଣ ବାକ୍ୟ ହେବ କି ହେବନି, ମାନେ ଅବଶ୍ୟ ପଦ ଦୁଇଟା ହେଇଗଲା କିନ୍ତୁ କିଛି ମାନେ ବୁଝଉଛି ଯେ, କିନ୍ତୁ କ'ଣ କେତେବେଳେ ବାଳକ କ'ଣ ଉଡ଼ିବ କି, ଉଡ଼ିବନି, ଅସମ୍ଭବ କଥା। ଠିକ୍ ସେମିତି ସବିତା, ସବିତା ଧର କହିବି ଛେଳି ଗୀତ ଗାଉଛି, ଛେଳି କ'ଣ ଗୀତ ଗାଇବ କି, ନାଇଁ। ଗଛଟି ପାଣିରେ ଜଳିଗଲା, ଗଛ ହେଲେ ପାଣି ଜଳିବ କି, ନାଇଁ। ତାହେଲେ ଏଇ କ୍ଷେତ୍ରରେ ଆମେ ଜାଣିଲେ ଗୋଟେ ଜିନିଷର ଗୋଟେ ଯୋଗ୍ୟତା ରହିଥିବା ଦରକାର। ଆମେ ଯେଉଁ ଓଡ଼ିଆ ଆମେ ବି କହୁଛେ ତୋର ଯୋଗ୍ୟ ଅଛି କି, ତୁ ଯୋଗ୍ୟ କି, ତୁ ଏଇ କାମ ପାଇଁ ଯୋଗ୍ୟ କି, ଏଇଟା ଗୋଟେ କହିଦେଉଛେ ସମାଜରେ। ଠିକ୍ ସେମିତି ଏଇଟା ହେଉଛି ଯୋଗ୍ୟତା। ତାହେଲେ ବାଳକଟି କେଉଁଥିପାଇଁ ଯୋଗ୍ୟ, ଦୌଡ଼ିବା ପାଇଁ ଯୋଗ୍ୟ, କିନ୍ତୁ ବାଳକଟି ଉଡ଼ିବା ପାଇଁ ଯୋଗ୍ୟ ନୁହେଁ। ତେଣୁ ଆମେ ଜାଣିଲେ ଯେ ବାକ୍ୟରେ ବ୍ୟବହାର କରାଯାଇଥିବା ପଦ ଗୁଡ଼ିକର ପାରସ୍ପରିକ ସମ୍ବନ୍ଧକୁ ଯୋଗ୍ୟତା କୁହାଯାଏ, ମାନେ ବାକ୍ୟରେ ଯେଉଁ ପଦ ଗୁଡ଼ିକ ବ୍ୟବହାର କରାଯାଉଛି ସେ ପ୍ରତ୍ୟେକ ପଦ ମଧ୍ୟରେ କିଛି ସମ୍ବନ୍ଧ ରହିଥିବ। ଯେମିତି ବାଳକଟି ଉଡ଼ୁଅଛି ସମ୍ବନ୍ଧ ଅଛି, କିନ୍ତୁ ବାଳକଟି ସରି ବାଳକଟି ଦୌଡ଼ୁଅଛି ସମ୍ବନ୍ଧ ରହିଛି, କିନ୍ତୁ ଯଦି ମୁଁ କହିବି ବାଳକଟି ଉଡ଼ୁଅଛି ତାହେଲେ ସେଥିରେ କିଛି ସମ୍ବନ୍ଧ ନାହିଁ। ତେଣୁ ଲେଖିଦେବେ ତାକୁ ବୁଝେଇକି କାହା ମାନେ କାହାକୁ କୁହାଯାଏ ଏବଂ ଗୋଟେ ଉଦାହରଣ ଦେଇଦେବେ, ଠିକ୍ ଅଛି। ଲେଖିଦେବେ ବାଳକଟି ଉଡ଼ୁଅଛି ଲେଖିଲେ ଏହା ହେବ ନାହିଁ, କାରଣ ପରସ୍ପର ମଧ୍ୟରେ ସମ୍ବନ୍ଧ ରହୁନି, କିନ୍ତୁ ଆମେ ଯଦି ଲେଖିବା ବାଳକଟି ଦୌଡ଼ୁଅଛି ତାହେଲେ ଏଠାରେ ହେବ, କାହିଁକି ନା ବାଳକଟି ଆଉ ଦୌଡ଼ୁଅଛି ମଧ୍ୟରେ କିଛି ସମ୍ବନ୍ଧ ରହିଛି। ତାପରେ ଥ ପରବର୍ତ୍ତୀ ପ୍ରଶ୍ନ ଦେଖିବା ପିଲାମାନେ, ତାହେଲେ ପରବର୍ତ୍ତୀ ପ୍ରଶ୍ନ କ'ଣ ହେଲା ନା ଆସତି କ'ଣ, ଉଦାହରଣ ସହ ତାହେଲେ ଆସତି କ'ଣ ନା ଦେଖ,
आसती क्या कह जाए ना वाक्य पदजना बा सौंदर्य हूँ आसती एवं यहाँ क्या उपरे के पद रही वाक्यर भाव को स्पष्ट भाव प्रकाश करहब ता बुझाई थाए आसती को पद विन्यास कह जाए आसतीर उदाहरण गोटे नंबर जदि चंदन और वंदना उभय मिसी ए छवि आंकी आउ गए उदाहरण नहीं जावा जे गौतम तपस्वित हो बुद्धत्व प्राप्त हेले ताले आमे कौन कहले ना गोटे वाक्य जदि किसी सौंदर्य रोचे कि पद योजना रोचे आसती कह जाए मानते मोटामोटी भाव जब कह गोटे वाक्य कौ पद पर कौ पदटा जो रही आमको भल लगे मानते कौ पद पर कौ पदटा रही वाक्यटा भल भाव में जना पड़ आउ जे जहाँ को आम कह वाक्यटा सी भल भाव में बुझीपार एवं से क्षेत्र हिं आपको आम कौन कौचे आसती कह जाए और आसती को मैं पदविन्यास कह जाए और एक्जामपल ये दुटा एक्जामपल तुमने देदेव एवं देखिए परवर्त प्रश्न पे जे आकांक्षा कहले कौन बुझ कहले कौन बुझ ना वाक्य कौन ना वाक्य गोटे पद अन्य पद गुड़िकर अर्थबोधकपाई अर्थबोधकतापाई उपयोग कले कौन कह जाए ना आकांक्षा कह जाए तो गोटे पद गोटे वाक्य जो पद गुड़िक रही गोटे पद जदि आउ गोटे पदर अर्थपाई जदि अपेक्षा कै उपेक्षा कै कह जाए आकांक्षा तो केवल पचार आकांक्षा क्या कहुए तेणु तुम ये बक्सटा को लिखिद भल भाव पढ़ी एवं कि आदि दि मार्किया क्वेश्चन पकई थोड़े तुम्हें गोटे कि दुईट उदाहरण देद जमीक मदन सहित बापा आसपे रविवार दिन चपला भुवनेश्वर जीव एठार तुमने उदाहरण दुईट देदेव तपर आउ डिटेल कह देख एटेखा मदन सहित कि लिखा मदन सहित किसी मानते बुझा पड़ूनी किसी अर्थ बुझा पड़ूनी कि आम लिखा मदन सहित बापा आसवे तो किसी बुझा पड़ी तेना जिन आकांक्षा कही मानते कह जाए मुझे विषय पूरा डिटेल भाव में बुझे तुम्हें जब क्लास को मानने देखी ना पूर्व क्लास गुड़ी पूर्व जो ओडिया ग्रामर क्लास को तेल मुझे मैंने देखिपर सब आ गोटे रुटीन पे तुमको दबार था जे जो रुटीन रही रुटीन अनुसार रेगुला लाइव क्लास है तुमने रेगुला लाइव क्लास देखापी आसीज आसंता काल ठू रेगुला रुटीन अनुसार क्लास है तेणुक आ जो रहा संडे मानते रविवार दिन कौन हाँ ना हिंदी संस्कृत आउ मैंने जो पे हिंदी पढ़ते हिंदी गोटे मुझे पिला तुमने कह हिंदी तुम अच्छे ना संस्कृत रोचे मुझे कम्युनिटी टाइप पोस्ट तुम्हें भोट दब जो टपिक कह हिंदी जब कह हिंदी कर संस्कृत कह संस्कृत करा जब दुटा कह दुटा क्लास हम किसी असुविधा नहीं रविवार दिन करवा आउ जो क्वेश्चन आंसर रविवार दिन आम डिस्कसन करवा तो ये रुटीन टी स्क्रीनशॉट कर रखि दिंतु जहाँफल कि तुम्हें सब क्लास देखिपर आउ गोटे कथा तुम्हें जब अन्य क्लास गुड़ी देखिना तो सब क्लास प्लेलिस्ट डेस्क्रिप्शन में देदेज तुम जब भिडियो टाइटल को क्लिक कर डेस्क्रिप्शन बाहरी आसो सेठे तुम्हें तले सब प्लेलिस्ट देदेज दशम क्लास तुम्हें जो विषय देखा चाहो इतिहास हो गणित हो साहित्य हो विज्ञान हो तुम्हें जो क्लास देखा चाहो से लिंक में क्लिक करके तुम्हें से भितर जाइए जो क्लास देखा चाहो सब क्लास देखिपर कहीं बहुत गुड़ी क्लास अलरेडी हो जाए तुम जब नुआ चैनल अच्छा निश्चित भाव चैनल को सब्सक्राइब कर दिव आसा पाठ उपरू तो देख आकांक्षा कहले कौन बुझा मेथर बुझीगले तो वाक्यांश क्या कह दृष्टान दे बुझा वाक्यांश क्या कह जाए पाने ना वाक्य बुझा पड़ा निर्दिष्ट अंश को निर्दिष्ट के पद सन्ति को वाक्यांश कहे तो वाक्यांश क्या कह जाए ना वाक्य बुझा पड़ा निर्दिष्ट अंश को निर्दिष्ट के पद सन्ति को वाक्यांश कह जाए जमीक एक्जामपल मुझे यार कह हरिहर कथा शुणीमा मानने आउ किसी जिनस रोचे ठीक अच्छे एवं ये जो लिखा हरिहर कथा शुणी माँ आश्चर्य है तेल ये गोटे वाक्य हो जाए कहीं आम जानले ये वाक्यटा अधा अच्छे ठीक अच्छे तेल वाक्य बुझा पड़ा निर्दिष्ट अंश को निर्दिष्ट केत पदसंति को मानने वाक्य बुझा पड़ता है मैंने लिखिले से बुझा पड़ो तेणु से निर्दिष्ट केतुटा अंश कोतटा पदसंति को मानने मोटामोटी भाग कहे निर्दिष्ट केतुटा अंश को मानने आउ टे पद मानने केत वार्ड जो व्यवहार हे से जिनसा कौन कह जाए वाक्यांश कह जाए तेणु एक्जामपल देदेव लिखीदेव क्या कह जाए एक्जामपल देदेव और बुझे कि लिखीद मैंने समस्त बुझे कौन असुविधा नाथ खंडवाक्य क्या कह जाए पचार लिखित पर आराम से समस्त वाक्यर समापिका क्रियाजुक्त अंशटी को खंडवाक्य कहुए समस्त वाक्यर समापिका क्रियाजुक्त अंशटी खंडवाक्य कहुए और आउ गोटे कथा पे मुझे बुझे दूसरे खंडवाक्य कौन देख लाने जदि कर्ता क्रिया थी गोटे वाक्य कर्ता क्रिया रहा बहुत इंपोर्टां तेणु गोटे वाक्य कर्ता क्रिया थी मन भाव प्रकाश कर ना कहीं आम जानचे भल वाक्य गोटे वाक्य क्या कह जाए जदि से मन भाव को संपूर्ण रूप प्रकाश करके वाक्य कह जाए तेणु जेहतु मन भाव को संपूर्ण रूप प्रकाश करू ना तेणु आपको आम वाक्य कहीपर ना जमी किए प्रथम हेब जो मैंने वृथार समय काटती तेणु कर्ता अच्छी ठीक अच्छे
जो मैंने वृथर समय काटते जो मैंने हूँ कर्ता काटते हूँ क्रिया किंतु एटा किसी बुझौना अर्थ बुझौना तेणु हे ना तेणु आपको कहुए खंडवाक्य समस्त वाक्यर समाविका क्रियाजुक्त अंश टी खंडवाक्य कहुए परवर्ती प्रश्न देखा जे वाक्य खंडवाक्य मध्य पार्थक्य कौन देख वाक्य क्या कहुए ना एक बा एकाधिक पद मिलित हो मन भाव को संपूर्ण रूप प्रकाश करते वाक्य कहुए एवं खंडवाक्य क्या कहुए ना समस्त वाक्यर समाविका युक्त अंश टी खंडवाक्य कहुए और वाक्यर गोटे उदाहरण देदेव तुम इच्छा सूर्य पूर्व दिगरे उदय हूँ एवं खंडवाक्य गोटे उदाहरण देदेव प्रथम हे डर डरे देदेव कि जो मैंने वृथ समय काटती देव ठीक अच्छे तापर देख नेक्स्ट नौ नंबर जे वाक्य आकांक्षार आवश्यकता किपर अच्छे उदाहरण सह दर्श ते वाक्य गोटे वाक्य आकांक्षा आकांक्षार कौन आवश्यकता रही आम उदाहरण देखिए झेकी देखा देख जे आम जानचे जे वाक्य गोटे पद अन्य पद गुड़िकर अर्थबोधताई अपेक्षा कले आम आकांक्षा कहे मैंने गोटे जो वाक्य गोटे पदटे आउ पदर अर्थपाई जब अपेक्षा करें कौन कहे आम कहे वाक्य सरी आकांक्षा कहे कौन कहे आकांक्षा कहे ठीक सेमती उदाहरण देवा जे जदि आम लिखा मदन सहित मदन सहित लिखिले से वाक्यटी संपूर्ण होना कारण आउ किसी तार दरकार आउ किसी अर्थपाई आउ किसी पदपाई आउ किसी पद लगे हिं किसी अर्थ प्रकाश हे ठीक अच्छे तेणु आउ किसी पदपाई से अपेक्षा कर पद गुड़िकर किसी अर्थपाई से अपेक्षा कर ठीक सेमती रविवार दिन चपला एठ रविवार दिन चपला कहले कि बुझेना किंतु रविवार दिन चपला से आउ किसी पद और से पदर किसी अर्थ को अपेक्षा कर मैंने आउ किसी पद एठार आड हे ठीक सेमती मदन सहित एठार किसी पद आड हे मैंने आउ किसी पद व्यवहार कराफल कि वाक्यटी संपूर्ण हे और किसी अर्थ प्रकाश कर तेणु आम जेहेतु जानचे गोटे वाक्य क्या कहुए जे जदि एक बा एकाधिक पद मिलित हो मन भाव को संपूर्ण रूप प्रकाश कले वाक्य कहे तेणु एठार वाक्यटा कौन मिलित हो सत कितु किसी अंश बाकी रही जाइए और मनर भाव को प्रकाश करूना तेणु आउ किसी नुआ पद लगे और किसी नुआ पद लगे एठार अर्थटा बुझा पड़ो अर्थटा बुझा पड़े आम कहीपर वाक्य तेणु आकांक्षा क्या कहुए जे वाक्य गोटे पद अन्य पद गुड़िकर अर्थकता अपेक्षा कले आकांक्षा कहुए उदाहरण देदेव जे एमती हवा कथा जमी कहली देद यहाँ एमती न हो कि कह ना मदन सहित बापा आसवे तो बापा आसवे ये नुआ व्यवहार करने जो एठार मानने वाक्य वाक्यटा को आम जान लीजिए यहाँ गोटे वाक्य है ना गोटे वाक्य हो न था ये थी आकांक्षा क्या कहुए क्वेश्चन आंसर पे तो सरग प्रश्न एवं ओडिया ग्रामर नेक्स्ट क्लास आम पद विन्यास पढ़ा पे तुम जब नुआ अच्छा चैनल तो चैनल को सब्सक्राइब कर दि कारण रेगुला लाइव आसे तुम्हें रेगुला लाइव क्लास देखिपर आउ गोटे कथा सब्सक्राइब कितनी कर तले देखो नाली लिखाई था सब्सक्राइब से छुईद सब्सक्राइब होता पाखे गोटे घंटीटे आसो से घंटी में क्लिक करदे सी देखे तीन टा जिन देखिए तुम से जो लिखाई थोल से अल सेट कर कारण अल सेट कले तुम पाक जिते बड़े भी लाइव क्लास हे तुम मोबाइल फोन उपरू नोटिफिकेशन पलैब जो नोटिफिकेशन पैनल रही है से नोटिफिकेशन को पलैब से नोटिफिकेशन में तुमने से क्लिक कर लाइव क्लास देखिपर और निज डाउट पचारि पार जदि किसी डाउट हम जब बुझी न पार मुझे कमेंट कले तुमको आउ थे बुझीदेवि तेनाली भाव में लाइव क्लास हुए तेणु रेगुलर लु आउ गोटे कथ तुम चैनल को सब्सक्राइब करना तो निश्चित भाव में सब्सक्राइब कर दिव्य अन्न्य क्लास गुड़ देखा चाहो तो चैनल चैनल भितर प्ले लिस्ट जाए देखिपर कि चैनल भितर जाए देखिपर कि जो भिडियो देखा चाहो से भिडियो लिखिकी बाय बागदेवी ट्यूटर ठीक अच्छे मैंने देखिए टेन्थ क्लास इंग्लीश देखा चाहो तो लिखिद यूट्यूब सर्च बारे टेन्थ क्लास इंग्लीश बाय बागदेव ट्यूटर जब गणित देखा चाहो लिखिद टेन्थ क्लास मैथ बाय बागदेव ट्यूटर एति लिखी सी अटोमेटिक आसवर भिडियो उड़ो तुम्हें देखिपर कि चैनल भितर जाए प्ले लिस्ट देखिपर कि मुझे डेस्क्रिप्सन लिंक दे दीजिए डेस्क्रिप्सन कहीं आसो जो टाइटल अच्छी भिडियोर से भिडियोर टाइटल जब तुम्हें छुईद से टाइटल छुईदे आसो दशम क्लास सब जगह प्ले लिस्ट लिंक मुझे देदेज तुम्हें जो क्लास देखा चाहो से क्लास टी निश्चित भाव में जाए देखीद कारण जेहतु दशम क्लास बहुत इंपोर्टां तुम्हें क्लास गुड़क देखा दरकार और बुझा भल दरकार बुझा पर्यटन देख किसी असुविधा ना तो क्लास टी गोटे समाप्त करुच्छी ठीक अच्छे पे क्लास टी समाप्त करुच्ची थैंक यू।